नमस्कार। ओम योग कुटुंब में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं दिनेश तिवारी, योग परीक्षक और चीफ टेक्निकल ऑफिसर, संजय गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान, लखनऊ। छोटे छोटे वीडियोस के माध्यम से मैं जन जागरण अभियान चलाता हूं, कैसे आपको स्वस्थ रहना है, निरोग रहना है और मस्त रहना है। आज का मेरा टॉपिक है इम्यून सिस्टम। कैसे आपको इम्यून सिस्टम को मजबूत कर सकते हैं, कौन सा योग करें और जिसके कारण आपको जल्दी कोई इन्फेक्शन नहीं होगा, खांसी जुकाम बार बार नहीं होगा और आपका शरीर स्वस्थ और निरोग रहेगा। तो 4 प्राणायाम मैं आपको बताऊंगा, इसे आपको हर रोज़ करना है। ताज़ी हवा में बैठकर सुबह सुबह करना है। पहला है भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका प्राणायाम से आपके फेफड़े मजबूत होते हैं और ताज़ी हवा आपका संचार आपके फेफड़ों में होता है, जिससे आपको खांसी और जुकाम नहीं होगा। ज्ञान ध्यान की मुद्रा में बैठें, गहरी सांस लें और छोड़ें। हर रोज़ 2 से 5 मिनट ये वाला प्राणायाम करें। और दूसरा प्राणायाम है कपालभाति। कपालभाति प्रेशर से आप सांस को बाहर निकालेंगे और आपकी नाभि उसी समय अंदर को जाएगी। तो कपालभाति भी आपको हर रोज़ करना है। ज्ञान ध्यान की मुद्रा में बैठें, गर्दन कमर सीधी और दोनों नासिका से सांस बाहर निकालनी है। आपकी नाभि उसी समय अंदर जाएगी। और इस तरह से आप 5 से 10 मिनट हर रोज़ कपालभाति करें। और तीसरा प्राणायाम है आपका अनुलोम विलोम। नासिका से सांस लेंगे और छोड़ेंगे। ये था अनुलोम विलोम। एक नासिका से गहरी सांस लेनी है और दूसरे से छोड़नी है। फिर दूसरी नासिका से सांस लेनी है और फिर छोड़नी है। तो इस तरह से आप 2 से 5 मिनट तक करेंगे। और फिर चौथा प्राणायाम है नाड़ी शोधन। नाड़ी शोधन में हम लोग बाईं नासिका से सांस लेते हैं और फिर उस सांस को थोड़ी देर रोकते हैं और फिर दाहिनी नासिका से
छोड़ते हैं। यह है नाड़ी शोधन। सांस लेना, रोकना और फिर छोड़ना। तो नाड़ी शोधन प्राणायाम भी हम करेंगे। इस तरह से आप 5 मिनट तक हर रोज नाड़ी शोधन करेंगे तो आपका स्वास्थ्य निरोग रहेगा और आप स्वस्थ रहेंगे। तो ये 4 प्राणायाम हर रोज करें, सुबह उठकर ताज़ी हवा में, और साथ में खान पान का ध्यान रखना है, डस्ट से बचना है और विटामिन सी का प्रयोग करना। नींबू पानी पिएं और खट्टे फल खाएं, ऑरेंज वगैरह खाएं, और साथ में दूध और दूध के साथ हल्दी मिलाकर पिएं, जिससे का आपका इम्यून सिस्टम अच्छा रहेगा। आपको बार बार जुकाम, बुखार और फीवर वगैरह नहीं आएगा। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखं भवेत्। सभी सुखी रहे, निरोग रहे, स्वस्थ रहे। मेरा यूट्यूब चैनल है दिनेश तिवारी ओम योग कुटुंब लखनऊ के नाम से, उसे आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और इसी तरह से वीडियोस देखते रहें और स्वास्थ्य लाभ प्राप्त करते रहें। धन्यवाद। ओम